महाराष्ट्र राज्य सिंधी साहित्य अकादमी मुंबई भारतीय सभा नाशिक तसेच सिंधू सखा संगमतर्फे धमाल सिंधी नाट्य मुख्य प्यार आ तोसा आणि सिंधियाजी सुरहान कार्यक्रम संपन्न झाले सर्वप्रथम मान्यवरांच्या हस्ते दीप प्रज्वलन करण्यात आले आलेल्या मान्यवरांचे भारतीय सिंधू सभातर्फे स्वागत करण्यात आले सिंधी गीतांवर कलाकारांनी उत्कृष्ट नाट्य सादर करून उपस्थित प्रेक्षकांना मंत्रमुग्ध केलं संत कंवरराम यांच्या वेशभूषेत कलाकारांनी संतांची जीवनगाथा सादर केली जुली तेजवाणी यांचे दिग्दर्शित सिंचियतजी सुरहाण आणि मुखे प्यारा तोसा हा धमाल सिंधी नाट्य कॉमेडी कार्यक्रम बुधवारी चोवीस जुलैला नाशिक येथील कालिदास कला कलामंदिर ठिकाणी संपन्न झाले सिंधी साहित्य हे जगातील सर्वात जुनं साहित्य असून यावेळी सिंधी साहित्य सिंधी वेशभूषा सिंधी व्यंजन याबाबत विशेषत युवा पिढीला कार्यक्रमाद्वारे माहिती देण्यात आली भारतीय सिंधू सभातर्फे विविध सामाजिक उपक्रम राबविले जात असतात सिंधी समाजानं एकत्र यावं सिंधी भाषेला उभारी मिळावी यासाठी भारतीय सिंधू सभा सदैव प्रयत्नशील असते सेवा संघटन आणि संस्कारांचं बृद वाक्य घेऊन समाजसेवेत भारतीय सिंधू सभा कार्य करत असते सिंधी समाजाचे एकत्रीकरण राष्ट्र आणि मानवतेची सेवा सिंधी संस्कृती भाषा वारसा सामाजिक वैशिष्ट्ये आणि अद्वितीय सिंधी जीवनशैली जतन आणि मजबूत करणे सामाजिक सांस्कृतिक संस्थांचा चारित्र्य विकास करणे ही भारतीय सिंधू सभेची मुख्य उद्दिष्ट आहेत त्यासाठी पदाधिकारी प्रयत्नशील असतात यावेळी प्रमुख पाहुणे भारतीय सिंधू सभाचे माजी अध्यक्ष दादा लधाराम नागवाणी भारतीय सिंधू सभाचे महाराष्ट्र अध्यक्ष सुरेश हेमनाणी महाराष्ट्र राज्य सिंधी साहित्य अकादमीचे सचिव महेश सुखरामानी दिनेश दोदाणी प्रीतमदास रावलाणी आदी उपस्थित होते भारतीय सिंधू सभाचे नाशिक जिल्हा अध्यक्ष राजेश गोधवाणी नाशिक शहर अध्यक्ष किशन आडवाणी महिला अध्यक्ष रितिका कलाणी उपाध्यक्ष किशन परमाणी उपाध्यक्ष हरीश कटारिया सेक्रेटरी अमित ताणी जॉईंट सेक्रेटरी ननिक केसवाणी शहर युवा अध्यक्ष दिनेश साधवाणी कार्याध्यक्ष मोहित रामवाणी अनिल चावला नवीन केवलाणी सनी दौडाणी मुकेश वैलेचा सेवक दर्डा प्रेम हरियाणी अनिल चावला कैलेश राणी कैलाश राणी सुदर्शन चंदाणी सनी चावला सचिन कुकरेजा चा, आदी कार्यकर्ते कार्यक्रम यशस्वीतीसाठी प्रयत्नशील होते जय मैं सुरेश हिमलानी भारतीय सिंधु सभा महाराष्ट्र अध्यक्ष से आया हूं। आज बता दे खुशी हो रही है रे नाशिक में हमारी भारतीय सिंधु सभा की शाखा की स्थापना हो रही है हमारे भाई श्री कृष्णचंद आडवाणी जी अध्यक्ष हैं महिला अध्यक्ष रानी उदासी हैं और युवा अध्यक्ष हाँ सॉरी महिला अध्यक्ष ऋतिका तालानी जी है युवा अध्यक्ष दिने श्री दिनेश साधवानी जी को पद का जिम्मेदारी दिया जा रहा है युवा के पद का तो हमारी भारतीय सिंधु सभा हिंदुस्तान की सबसे बड़ी संस्था है जो सोशल ऑर्गेनाइजेशन है और 350 से ज्यादा शाखाएं हैं पूरे हिंदुस्तान में और अभी महाराष्ट्र का और नासिक का काम वैसे भी बहुत अच्छा था अब और स्पीड से बढ़ेगा हम सबको बहुत उम्मीदें हैं और हमारी तरफ से शुभकामनाएं न्यू टीम को भारतीय सिंधु सभा हमारे सिंधी समाज के साहित्य संस्कृति और सभ्यता का ध्यान रखते हैं इसीलिए आज हम सब यहाँ पर रहे हैं शुक्रिया जय झूलला महाराष्ट्र सिंधी साहित्य अकादमी पूरे महाराष्ट्र में सिंधी समाज के जितने भी बहुल कॉलोनियाँ हैं वहाँ पर हर कोने में पहुंचकर अपनी भाषा अपनी संस्कृति अपने खान पान अपने त्यौहार के बारे में सभी लोगों से मिलकर वहाँ पर प्रोग्राम कर उनसे बात कर और आजकल आज के जो युवा हैं उनसे जुड़कर उनको अपनी संस्कृति की जानकारी देकर पूरे महाराष्ट्र में प्रवास कर रही है उसी कड़ी में आज हम लोग यहाँ पर नासिक में भारतीय सिंधु सभा की टीम के साथ में नासिक में हम लोगों ने यहाँ पर प्रोग्राम किया है जिसके अध्यक्ष किशन आडवाणी जी महिला अध्यक्ष रुतिका कालानी जी और युवा अध्यक्ष साधवानी जी और उनकी पूरी टीम राजेश गोदवानी जी जिला अध्यक्ष यहाँ पर हमारे साथ हैं पूरी टीम ने मिलकर यहाँ पर बहुत सुंदर आयोजन किया है लोगों को यहाँ पर बुलाया है और महाराष्ट्र राज्य सिंधी साहित्य अकादमी द्वारा हम पूरे महाराष्ट्र में फिर एक दफा जहां जहां जितनी जितनी संस्थाएं हमारे साथ जुड़ रही है हम उनके साथ में मिलकर ये प्रोग्राम करने जा रहे हैं और मैं आज आपके चैनल द्वारा ये वायदा करता हूं कि फिर कुछ ही महीनों बाद नासिक में हम एक अलग तरीके का एक प्रयोजन करेंगे जिसमें सभी युवाओं के साथ मिलकर हमारी जो संवाद होता है जो युवाओं से क्योंकि आज समाज हमारे से थोड़ा विमुख हो रहा है भाषा और संस्कृति के प्रति तो युवाओं को जोड़ने के लिए भारतीय सिंधु सभा अगले कुछ तीन महीनों में यहाँ पर प्रोग्राम करने जा रही है उसकी भी जवाबदारी महाराष्ट्र सिंधी सहायता का ले रही है मैं इनसे बेहतर करता हूं जय झूलला